Good afternoon, children. Good afternoon. Okay, so how are you, all of you? All of you enjoying? Yes? Okay, so now let's start our session. What we are going to study? It's our English session. So we were studying vowels, sounds of vowels, right? हमने क्या पढ़ा था लास्ट टाइम में? लॉन्ग ववल पढ़े थे हमने. कौन से साउंड के? ई और ओ के. ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे लॉन्ग ववल साउंड ऑफ ववल ए. लॉन्ग ववल साउंड ऑफ ववल ए. ठीक है, ओके. ववल ए के लॉन्ग ववल साउंड पढ़ेंगे. अब देखो, अब यहाँ पे ना थोड़ा सा हमने शॉर्ट ववल्स पढ़े थे, लॉन्ग ववल्स भी अभी हमने पढ़े, ओ के, ई के. ठीक है, अब हम ए के पढ़ेंगे. अब इसमें क्या है ना, यू कैन सी कि लॉन्ग ववल साउंड जो है वो शॉर्ट ववल से तो डिफरेंट होते हैं. ठीक है, दे आर मेड अप ऑफ टू ववल्स. अब ये जो लॉन्ग ववल्स है वो सिंगल नहीं होते. शॉर्ट ववल्स कैसे थे? सिंगल थे. ए था, ई, आई, ओ, यू. ठीक है, बट लॉन्ग ववल जो है वो सिंगल नहीं होते. लास्ट टाइम हमने डबल ई वाला पढ़ा, डबल ओ वाले ववल्स पढ़े हैं, है ना हमने. तो वो क्या होते हैं? डबल होते हैं. क्या होते हैं? डबल. टू लेटर्स को मिलके या टू अल्फ़ाबेट्स को मिलके लॉन्ग ववल बनता है. ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे टू ववल्स जब मिलते हैं, देखो यहाँ पे तो पहले लास्ट टाइम में हमने क्या किया था, दोनों ववल्स सेम थे. अब यहाँ पे डिफरेंट ववल्स होंगे. देयर वुड बी टू ववल्स बट दे वुड बी डिफरेंट, है ना. लेकिन अब इसमें क्या है कि जब आप दो डिफरेंट ववल्स को एक साथ रख के रीड करते हो, व्हेन यू रीड टू डिफरेंट ववल्स टुगेदर, तो क्या होता है, जो फर्स्ट ववल होता है ना. ध्यान से सुनो बच्चों, ठीक है. Just listen carefully. Which is the first vowel? The first vowel has a sound as it we pronounce while reading the alphabet as it is. ठीक है, जो इसका नेम है. ठीक है, मैं बताऊंगी इसको आपको कैसे. तो जो फर्स्ट ववल है, मैंने क्या बोला कि जो टू ववल्स जब एक साथ हम रीड करते हैं, तो जो फर्स्ट ववल है उसका साउंड जो होता है एज इट इज़, एज इट्स नेम. जो उसका साउंड है, जो साउंड नहीं होता है, जो उसका नेम हम लोग रीड करते हैं वो होता है. ठीक है, जैसे ए को हम रीड क्या करते हैं? ए. बट उसका साउंड क्या है? ए. तो साउंड नहीं, नेम. ठीक है, और जो सेकेंड ववल होता है वो क्या करता है, वो जो है वो साइलेंट होता है. साइलेंट होता है मतलब वो चुपचाप है, उसका कोई आवाज़ नहीं है, उसका कोई साउंड नहीं है. आया समझ में? अब देखो, मैं आप लोगों को एग्जाम्पल से बताती हूँ. देखो, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अब है आर, ए, आई, एन. देखो, अब यहाँ पे क्या है? आर मतलब क्या है? र. ठीक है, अब ए और आई, ये दो क्या है? ववल से एक साथ आए हैं. मैंने क्या बोला? दो ववल्स एक साथ रहेंगे यहाँ पे. ठीक है, तो यहाँ पे दो ववल्स जो है वो एक साथ आए हैं. ए भी ववल है और आई भी है. उसके बाद एन है. एन तो ववल नहीं है, तो कैसे पढ़ेंगे इसको कैसे पढ़ेंगे? ये जो ऐसे इसमें क्या होता है कि जो ए मतलब मैंने क्या बोला था, फर्स्ट ववल का जो साउंड है वो क्या होगा? जो उसका नेम है. ए का नेम क्या है? ए. इसका नेम क्या है? ए. और सेकेंड जो ववल है वो साइलेंट होगा. साइलेंट होगा मतलब उसका कोई साउंड नहीं है, उसका कोई, सिर्फ दिखेगा लेकिन उसका कोई नामो निशान, साउंड रीडिंग में उसका कुछ नहीं है. साइलेंट है, चुपचाप बैठा है. ठीक है, तो इसका मतलब ये क्या हो गया? र. और ये ए, न, रेन. समझा? यहाँ पे र, ए का नेम क्या है? ए. तो र, ए, न. ये आई का कोई भी साउंड नहीं लेना है. तो रेन क्या हो जाएगा? रेन. ओके, समझ में आया? दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं. एस, ई, ए. देखो, अब ये क्या होता है? एस, ई, ए. एस का साउंड क्या हुआ? स. अब यहाँ पे ई और ए ये दोनों क्या है? ववल है. तो दो ववल एक साथ आए हैं, तो ई. मैंने क्या बोला था? फर्स्ट ववल का जो नेम है वही साउंड करेंगे हम लोग. इसका नेम क्या है? ई. तो सी. स का स और ई, सी. और ये ए जो क्या है? साइलेंट है, इसका कोई साउंड नहीं है.
ठीक है, अंडरस्टूड? यस, तो हम लोग ऐसे वर्ड्स करते हैं। ओके, आपको थोड़ा सा ब्लर होगा। ओके, हाँ ठीक है, कैन यू सी दिस? चलो अब देखो यहाँ पे, हाँ ओके, नाउ सी ये क्या है, मैं भी यहाँ पे लिख देती हूँ सो यू विल अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली। ठीक है, दिख नहीं रहे वर्ड्स प्रॉपरली, लेट्स राइट हियर GAIN। अब इसको क्या पढ़ेंगे? जी का साउंड क्या है? ग। ए और आई दोनों वोवल है, तो फर्स्ट वोवल का जो नेम है वो पढ़ेंगे ए। ठीक है, ए है ये, तो गे, ग का, और ये ए, गे न, गेन, GAIN, गेन, GAIN, गेन। ठीक है, GAIN, गेन। नेक्स्ट है आपका MAIN। ठीक है, आई यहाँ पे। ओके, तो एम का म, ए का ए ही पढ़ेंगे, आई साइलेंट रहेगा, उसका कोई साउंड नहीं है, तो म ए न, मेन, MAIN, मेन, MAIN, मेन। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट, इससे बहुत टाइम लग जाएगा। ओके ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग लेते हैं, देखो यहाँ पे कि नेक्स्ट क्या है? NAIL। क्या होगा बोलो? न, इसका साउंड होगा ए, आई का कुछ साउंड नहीं है, ल, न ए ल, नेल, न, NAIL, नेल, NAIL, नेल। ओके, नेक्स्ट है आपका TAIL। क्या होगा? टी का ट, ए, अभी हमने पढ़ा ए का साउंड लेंगे ए, आई का कोई साउंड नहीं, और ल, एल का ल, ट ए ल, टेल, TAIL, टेल, TAIL, टेल। ठीक है, नेक्स्ट देखो क्या, नेक्स्ट क्या है? PAIN। क्या होगा? प, पी का प, ए का साउंड ए लेंगे, और न, प ए न, पेन, PAIN, पेन, PAIN, पेन। ठीक है, नेक्स्ट देखो WAIT क्या होगा? W का साउंड क्या होगा? व, ए का साउंड होगा ए, आई का कोई साउंड नहीं लेंगे हम लोग, सेकेंड मैंने बोला था, सेकेंड जो आपका वो होगा उसका साउंड नहीं लेंगे, ट, तो व ए ट, WAIT, वेट, WAIT, वेट, WAIT, वेट। अंडरस्टूड? ठीक है, क्या क्या पढ़ा हमने? GAIN, गेन, MAIN, मेन, NAIL, नेल, TAIL, टेल, PAIN, पेन, WAIT, वेट। ठीक है, नाउ सी बच्चों, वी आर रीडिंग सम डिफिकल्ट वर्ड्स नाउ। ठीक है, थोड़े बड़े बड़े वर्ड्स हम लोग रीड कर रहे हैं अभी, तो आपको क्या करना है? उनको प्रॉपरली अंडरस्टूड करना है और प्रॉपरली उनको सॉल्व करना है। ठीक है, ओके देखो अभी ये आपका वर्कशीट है, दिस इज योर वर्कशीट पेज। ओके, नाउ लेट्स सॉल्व दिस फर्स्ट। ओके, देखो अभी यहाँ पे क्या है? कैन यू सी? यस, दिस इज अ टेल, है ना? टेल है ना? टेल है ना? टेल है एनिमल की, तो टेल, तो टेल में क्या आएगा? टेल, तो क्या आएगा यहाँ पे? हमने अभी पढ़ा था TAI और L ऑलरेडी है वहाँ पे। ठीक है, तो TAIL, टेल। ठीक है, नेक्स्ट ये क्या है? देखो, व्हाट इज दिस? नेल। व्हाट इज दिस चिल्ड्रन? नेल। देखो यहाँ पे क्या करना है? कंप्लीट द वर्ड बाय एडिंग द वर्ड्स ए एज ए एंड आई। ठीक है, अभी यहाँ पे हमको ए और आई को ऐड करना है। ठीक है, तो पहले ऐड करते NAI,
आई, यहाँ पे ऐड किया, अब क्या बन गया, NAIL, नेल, NAIL, नेल। ठीक है, अब यहाँ पे भी कंप्लीट करना है हमको, RA और इधर ऐड करना है A और I, तो RAIN क्या हो गया, रेन, RAIN, रेन। ठीक है, ओके। अब ये देखो यहाँ पे भी हमको ए लिखना है और आई लिख के पहले कंप्लीट करना है। ठीक है, अब क्या हो गया, ये क्या है, MAIL, क्या हो गया, MEL, मेल, MAIL, मेल, MAIL, मेल। ठीक है, अब ये क्या है, देखो क्या होगा, ए और आई ऐड करना है हमको, राइट। तो क्या हो जाएगा, AIM, ए का साउंड लेना है, ए का जो नेम है वो ए, और म का, एम का म, एम, AIM, एम, AIM, एम। ओके, नेक्स्ट देखो क्या है, यहाँ पे भी ए और आई लिखना है हमको। ठीक है, अब क्या बन जाएगा वर्ड, देखो, JAIL, क्या होगा, JAIL, ज, ए का ए, ल, जेल, JAIL, जेल। ठीक है, ओके। अब यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे भी ए ऐड करना है और आई है ना, इंस्ट्रक्शन में ऊपर क्या बोला है क्वेश्चन में, ए और आई ऐड करना है। अब रीड करेंगे, SAIL, एस का स, ए का ए और एल का ल, सेल, SAIL, सेल, स, ए, ल, सेल। ठीक है, SAIL, सेल। ठीक है, ओके। अब यहाँ पे भी हमको ऐड करना है ए एंड आई। ठीक है, अब क्या हो जाएगा, PAIL, क्या हो जाएगा, पी का प, ए का ए, एल का ल, तो PAL, पेल, PAIL, पेल। ठीक है, क्या क्या पढ़ा हमने, TAIL, टेल, बोलो मेरे साथ, NAIL, नेल, RAIN, रेन, MAIL, मेल, AIM, एम, JAIL, जेल, SAIL, सेल, PAIL, पेल। ओके, ठीक है, ओके, ओके। नाउ सी दिस वर्ड्स, these words. Now see, read these words. Okay, let's read these words now. Okay, okay. Now see children, लॉन्ग वोवल साउंड कैन बी मेक इन अनदर वे। ठीक है, और भी लॉन्ग वोवल साउंड आप ये कर सकते हैं, जैसे मैंने बोला कि पहले में क्या था, दो वोवल्स एक साथ आएंगे तो, है ना। अब क्या है कि अगर दो वोवल्स के बीच में इफ़ देर इज़ अ कॉन्सोनेंट, अगर टू वोवल्स के बीच में देर इज़ अ कॉन्सोनेंट, अगर कोई कॉन्सोनेंट आता है तो भी सेम रूल के हिसाब से चलेंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल देखो, अभी यहाँ पे BAKE, तो यहाँ पे BAKE। अब देखो यहाँ पे A एंड E इज़ अ वोवल, उसके बीच में क्या आया है, एक कॉन्सोनेंट आया है ना। तो यहाँ पे भी रीडिंग का रूल सेम होगा। कैसे होगा, B का ब, A का नेम क्या है, A, और ये वाला साउंड K का क, बे क, ये वाला जो है वो क्या रहेगा, साइलेंट। जैसे पहले हमने किया था, सेकंड वाला वर्बल क्या होगा, साइलेंट। तो यहाँ पे वर्बल 1 का जो नेम है वो रीड करेंगे और सेकंड वर्बल जो है वो क्या होगा, साइलेंट होगा, चुपचाप होगा, कुछ नहीं बोलेगा वो। ठीक है, अंडरस्टूड। तो जैसे BAKE, ब, ए, के का क, बेक, BAKE, बेक, BAKE, बेक। ठीक है, नेक्स्ट TAKE, TAKE, कैसे होगा, ट, ए,
K. Take. T-A-K-E. Take. T-A-K-E. Take. Okay. नेक्स्ट देखते हैं. नेक्स्ट क्या है? M-A-K-E. M का क्या होगा? म. A का नेम A. K का क. म ए क. मेक. M-A-K-E. मेक. M-A-K-E. मेक. नेक्स्ट है M-A-D-E. तो यहाँ पे M का म. A का नेम A. D का ड. म ए ड. मेड. M-A-D-E. मेड. M-A-D-E. मेड. ओके. नेक्स्ट है आपका F-A-D-E. F-A-D-E. तो क्या होगा? F का फ. A का नेम है A. फ ए. D का हो गया ड. तो फ ए ड क्या होगा? बताओ. देखो F-A-D-E. फ ए ड. फेड. F-A-D-E. फेड. F-A-D-E. फेड. ई को आपको साउंड नहीं लेना है, लेकिन आपको याद रखना है. दैट स्पेलिंग यू हैव टू रिमेंबर. ओके, दैट अल्फाबेट इज देयर. ठीक है. F-A-D-E. फेड. F-A-D-E. फेड. ओके. क्या क्या पढ़ा हमने? बेक, टेक, मेक, मेड एंड फेड. ओके. यस. चलो अभी और भी वर्ड्स है ना. देखो बड़े बड़े वर्ड्स आ रहे हैं अभी हम लोगों को, है ना. यस. तो आप जब ऐसे बड़े बड़े वर्ड्स रीड करेंगे देन ओनली यू आर गोइंग टू रीड द स्टोरीज. यस. चलो आगे देखते हैं. R-A-T-E. यहाँ पे भी सेम है. R-A-T का ट. तो R-A-T मतलब R-A-T. रेट. R-A-T-E. रेट. नेक्स्ट है L-A-T-E. क्या होगा? L-A-T का ट. L-A-T. लेट. L-A-T-E. लेट. L-A-T-E. लेट. ओके. नेक्स्ट S-A-L-E. यहाँ पे क्या करेंगे? वही सेम. S का स. A. L का ल. तो स ए ल. सेल. S-A-L-E. सेल. S-A-L-E. सेल. ओके. नेक्स्ट है S-A-V-E. ठीक है. S-A-V-E. क्या होगा? स ए. V का व. स ए व. क्या होगा फिर? बोलो. S का स. A का ए और V का व. तो स ए व क्या होगा? सेव. S-A-V-E. सेव. S-A-V-E. सेव. ओके. नेक्स्ट है W-A-V-E. अब इसको कैसे करेंगे साउंड? देखो W का होता है साउंड व. ए का क्या बताया था? ए का साउंड तो ए होता है, बट यहाँ पे हमने क्या पढ़ा है कि जब टू वॉवल्स होंगे साथ में तो हम ए का साउंड क्या पढ़ेंगे? उसका नेम पढ़ेंगे. नेम क्या है उसका? इसका ए. तो व ए. वी का भी साउंड क्या होता है? व. तो व ए व. वेव. व ए व. वेव. W-A-V-E. वेव. W-A-V-E. वेव. ठीक है. क्या क्या पढ़ा हमने? रेट, लेट, सेल, सेव एंड वेव. ठीक है. ओके. सो नाउ यू आर रेडी टू सॉल्व द वर्कशीट. टेल मी. यस. आर यू रेडी टू सॉल्व द वर्कशीट? Yes. Okay. Let's solve this now. Okay. What you have to do here?
you have to write a A and E, ठीक है, यहाँ you have to write a A and E, और फिर क्या वर्ड बनता है वो आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पे लिखना है आपको A, यहाँ पे लिखना है आपको E, ठीक है। अब क्या बना, A P E, क्या बना, A का A नेम पढ़ेंगे और P का प, एप, A P E एप, A P E एप, ठीक है। अब यहाँ पे भी लिखेंगे A और यहाँ पे लिखेंगे E, क्या हो गया, L A K E, क्या होगा, ल A K का क, ल A क, लेक, L A K E लेक, रीड करो, L A K E लेक, ठीक है। अब यहाँ पे भी क्या करेंगे, what we have to write A and here you have to write E, ठीक है। क्या हो जाएगा, G A M E, क्या होगा, ग A M का म, ग A म, गेम, ग A म, गेम, ठीक है। G A M E गेम, G A M E गेम, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है देखो, F A C E, F A C E, क्या होगा, फ और ये A, C का स, तो फ ए स, फेस, F A C E फेस, F A C E फेस, ठीक है। नेक्स्ट अभी यहाँ पे भी क्या लिखना है हमको, ए एंड यहाँ पे लिखना है ई, जहाँ पे ब्लैंक है वहाँ पे ए एंड ई पुट करना है, ठीक है। क्या बनेगा, अब ये देखो, सी ए जी ई, क्या होगा, सी ए जी ई, बोलो, सी का क्या होगा साउंड क, ए का साउंड ए, जी का साउंड ग, तो सी ए जी ई केज, यहाँ पे देखो जी का साउंड यहाँ पे ग नहीं लेना है, यहाँ पे क्या लेना है, जी का साउंड ज लेना है, जी का साउंड आप ज भी लेते हैं, ठीक है। तो केज क्या होगा, सी ए जी ई केज, केज मतलब क्या होता है, बर्ड्स को जिसमें रखते ना पकड़ के, पिंजरा, यस दैट इज अ केज, ठीक है, सी ए जी ई केज, ओके। नेक्स्ट है, यहाँ पे भी आप पहले लिख लेंगे ए और यहाँ पे लिखेंगे ई, ठीक है, राइट, ओके। तो क्या हो जाएगा, क्या है ये दिख रहा है आप लोगों को, G A T E, क्या होगा, ग ए टी का ट, गेट, ग ए ट, G A T E गेट, G A T E गेट, ओके। नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे पहले लिख लेंगे ए, यहाँ पे लिखेंगे ई, क्या हो जाएगा, T A P E, क्या होगा बताओ, टी का ट, ए पी का प, तो ट ए प, टी ए पी ई टेप, टी ए पी ई टेप, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे ए, यहाँ पे लिखेंगे ई, क्या हो जाएगा, आपको पता है, सी ए के ई, क्या होगा, सी का क्या होगा क, ए का होगा ए क ए, के का फिर से क, देखो सी का साउंड च भी होता है और क भी होता है, के का साउंड क्या होता है, क होता है, तो क ए क, क्या होगा, केक, सी ए के ई केक, सी ए के ई केक, ओके। क्या क्या पढ़ा हमने, देखो एक सेकेंड, एप, लेक, गेम, फेस, केज, गेट, टेप, केक, ओके। सो क्या पढ़ा हमने आज, वी लर्न द लॉन्ग वोवेल साउंड ऑफ ए, ठीक है, लॉन्ग वोवेल साउंड ऑफ वोवेल ए, ठीक है, ओके। सो इसको क्या करना है, इजी था है ना, बताया आपको, बस याद रखना है कि फर्स्ट जो वोवेल है उसको क्या करना है,
उसका आपको नेम याद रखना है ना। जैसे ए को ए बोलते हैं, बी को बी बोलते हैं, सी को सी, तो वैसे नेम याद रखना है, उसका साउंड नहीं यहाँ पे करना है। और जो नेक्स्ट वर्बल होगा उसको साइलेंट, कुछ नहीं बोलेगा, वो शांत रहेगा, ठीक है। ओके, सो इसको प्रैक्टिस करना है घर पे, यू हैव टू प्रैक्टिस दिस। ओके, इसको रीड करेंगे, पहले पहले क्या करेंगे, रीड करेंगे जो वर्ड्स हमने लिए हैं आपके वर्कबुक में, उसको रीड करेंगे अच्छे से, देन यू विल सॉल्व दिस वर्कशीट। ओके चिल्ड्रन, yes, so our session is over. Meet you in another session. Bye bye, take care.